ये देखो कितना ज़्यादा बबलिंग कर रहा है ये देखो, ये देखो। दूसरा ये है कि इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। बस बैठ रेस ना दी वापस का तो दे दे, उसमें से आज जैकेट दे फटाफट। Deadly Vlogs. अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज जा रहे हैं 1 to 5 को लेके, ठीक है, डॉक्टर के पास लेके जा रहे हैं उसका चेकअप वैकअप कराने। ठीक हो गया, मजाक कर रहा हूँ यार, उसकी ट्यूनिंग का टाइम आ चुका है, रनिंग हो गई है, तकरीबन 600 किलोमीटर चल चुका है। तो आपको पता है भाई, हम देसी बंदे हैं, हम ये हज़ार किलोमीटर वाले चक्कर नहीं करते। लेकिन एक चीज़ नोट कर रहा हूँ मैं यार, बाइक ना अभी तो हमने प्यार से चलाया इसको, 60 अबव मैक्स स्पीड मारी है इसकी, लेकिन यार इंजन ना कुछ ज़्यादा साउंड कर रहा है, बहुत ज़्यादा। यार देखो, मानना है कि जब नई मशीन आती है तो उसके टैपर पहले से लूज़ किए होते हैं इन्होंने, क्योंकि रनिंग में होता है बाइक, टैपर लूज़ लाजमी होते हैं, क्योंकि गर्मियों में टैपर लूज़ होना बहुत लाजमी है, क्योंकि टैपर टाइट अगर हों तो इंजन भाई बहुत ज़ोर मांगता है। तो अभी इसके टैपर शैपर ज़रा भी चलते हैं, शोरूम चलते हैं, देखते हैं कि भाई क्या सीन। ऑयल तो चेंज होगा, साथ कहेंगे भाई ये इंजन क्यों इतना वो कर रहा है शोर। मुझे यार कुछ केम का पता नहीं, कुछ ऐसा ही हुई यार, इतना ज़्यादा साउंड इंजन कर ही नहीं सकता, पहली बात है। और दूसरी बात यह है कि यार मेरा भाई मरी गया हुआ था ना, तो वापस पे आ रहा, उसको दोस्त ने बताया कि तेरा पिछला टायर ना बबलिंग कर रहा है, और वाकई कर रहा है। एक ये इशू भी आ गया है 2024 मॉडल में, पता नहीं क्या कि इन्होंने किया हुआ है यार, इसका टायर भी बबलिंग हो रहा है। अभी जब से पहले दिन से लिया ना, हमने नोट नहीं किया था कि ये पिछला टायर बबलिंग कर रहा है कि नहीं, क्योंकि कभी नज़र ही नहीं पड़ी। वो तो कुदरती भाई आगे था, पीछे 2 और बाइक वाले थे, तो उन्होंने कहा था आपका पिछला टायर बबलिंग कर रहा है, तो ये भी देखना है यार, कुछ समय है। तो अभी बस निकलते हैं शोरूम, वहाँ जाके देखते हैं क्या सूरत हाल में। अभी मैं आप लोगों को साउंड वगैरह सुनाता हूँ इसकी। तो गाइस फाइनली ले आया हूँ मैं इसको 1 to 5 को। तो अभी मैं आप लोगों को एक और पहले चीज़ दिखाता हूँ। ये देखो कितना ज़्यादा बबलिंग कर रहा है ये देखो, ये देखो। एक ये इसमें मसला आया हुआ है, और दूसरा ये है कि इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। मैं अभी सुनाता हूँ इसको। हाँ यार अभी सुनाता हूँ तेरे को मैं। मार यार के इसको, राणे तू पहले ऊपर बैठ जाए इसके यार नया होंडा है, आप कैसे नहीं बैठता? बस बैठ, रेस ना दी अभी ये ट्रैक्टर की आवाज़ है। अभी ये बाइक थोड़ा सा चलेगा ना, थोड़ा सा गर्म होगा। मैं भी आप लोगों को सुनाता हूँ, ये देख रहे हो, ये देखो। अभी मैं थोड़ा सा इसको गर्म होने दो, भाई लेके जाए, मैं आगे अभी आप लोगों को सुनाऊंगा इसका साउंड। तो गाइस ये देखो कितना ज़्यादा टायर बबलिंग कर रहा है इसका। हमारे क्या टायर बबलिंग कर रहा है, ओए साइड पे लगा, साइड पे लगा, पिछला टायर बहुत ज़्यादा बबलिंग कर रहा है। ऐसे जाने दे, ऐसे ही जाने दे, नहीं नहीं रुक जा रुक जा, और रुकेगा लगा लगा। ये देखो गाइस, अभी मैं आप लोगों को साउंड भी सुनाता हूँ ज़रा इसका, रोको रुक। पिछला टायर बहुत ज़्यादा बबलिंग कर रहा है। पड़ गई अब। ये देखो, टैपट की आवाज़ लग रही है, तो देखते हैं। घुमा ना टायर, घुमा अपना टायर बबलिंग कर रहा है। पीछे हो ना, पीछे हो के बैठ, मैं तो दिखाता हूँ किस तरह करता है। थोड़ा पीछे आ, इस तरफ आ, इस तरफ आ, इस तरफ आ, इधर आ। ये देख पीछे आ, घुमा इधर, पीछे आ, इधर आ, और देख यार बाकी करो ज़्यादा होंडा सेंटर पहुंच गए हैं, G10 4। तो अभी पता करते हैं क्या सीन है बबलिंग शबलिंग वाला इसका। वापस का तो दे दे, उसमें से आज जैकेट दे फटाफट। वो जैन वापस ला दिए, चल निकल।
साजिद तलवार के लाया हूँ उसमें से निकलवा लेना इब्राहिम की मोटरसाइकिल से भाई आ गए भाई आ गए हमारी हो रही है भाई। समर भाई ने हमें कार्ड दिए है। समर भाई कहते हैं एटीएम से पैसे निकलवा लाओ, क्योंकि रिम का आपको बताया होगा समर भाई ने। और अभी हम लोग जा रहे हैं एटीएम। ये मरकज़ शुरू हो गया, ये मरकज़ है, लेकिन हमारा अभी वो साइड याद आ गया ना। ओके करो, कैमरे को बंद करो भाई। समर चेक कर। अबे 1500 का 1500 ही दिया इन्होंने हमें। अजीम भाई का मूड ऑफ है। क्यों अजीम भाई? आइज अभी तक ठीक है, अभी बहुत टाइम है, टेंशन। बाबा जी ये देखो काम कंप्लीट हो चुका है। तो अभी सिलेंसर थोड़ा ना डुक डुक की आवाज़ें आ रही हैं जब रेस छोड़ दो तो बस ये कराते हैं। व्हील अलाइनमेंट सही हो गई है, बस कहने खड्डों में नहीं चलाना। The next day later. हाँ तो भाई कैसे हो? अगला दिन आ गया। अगला दिन नहीं खैर, ये तो 2-3-4 दिन गुजर गए हैं। तो ये देखो 70 पे चला जी, बताओ 70 पे आया हूँ मैं आज। भाई 70 पे आए हुए हैं हम लोग। आप लोग सोचो कि 1 to 5 की तरह यार, 1 to 5 की एक फ़िल्म हो गई है। बस एक थोड़ी बहुत सीन वीन है, वो मैं आप लोगों को अगले ब्लॉग में बताऊंगा। पिछले क्लिप में मैं आप लोगों को ऐसे ही बता चुका हूँ। बाकी ये 70 चला रहे हैं अभी, तो आगे बड़े मज़े मज़े के ब्लॉग आने लगे हैं। आपका भाई दोबारा से कंटिन्यू होने लगे आप, तो इंशाल्लाह अभी देखो अभी क्या सीन कहते हैं। मरकज़ आए हुए हैं, रोज़ाना वीडियो फेंकेंगे भाई। ये अभी जा रहे हैं जीएड मरकज़ से गाइस। तो 1 to 5 याद आ रहा है कि नहीं? अरे 1 to 5 याद आ रहा है यार। 1 to 5 का भी सिस्टम है गाइस, आपको बताएंगे, अजीम खुद ही बताएगा। इनका शोरूम, हाँ शोरूम से इधर आके मार्केट पूरी शुरू होती है। मैं कहूँगा यार जानी जी बता दिया कि 1 to 5 बहुत याद आ रहा है। ये तो भाई इसमें मज़ा ही नहीं आता, सीधी सी बात है। 70 पे मज़ा नहीं है इसका। 1 to 5 है भाई। मुझे अब्दुल्ला ने चलाया ना, अब्दुल्ला जी बताओ ज़रा यार जी इसका बहुत चाहते यार। चलो ये बंदा है, वैसे पता करते हैं चलो हो गया। ओके करो जी, कैमरे को बंद करो जी। अजीम भाई 70 भगाओ यार जी, क्या कर रहे हो यार? 70 आपने पकड़ी हुई है गवर्नमेंट की। अरे इसको भगाने का क्या फ़ायदा है यार? 70 है, कहाँ नस्ती है जो भगा ले अल्लाह। ये तो पूरी हिल जाती है भाई यार, वाइब्रेट होती है। 1 to 5 है बाबा जी। बहुत चाहते हैं वो ऐश की अल्लाह खैर हो जाम पे बावे। तो है यार, फिक्स है इसकी। हाँ तो गाइस 1 to 5 लेके आऊँ, थंबनेल बनाना था। ये मेरे सामने खड़ा हुआ है, लेकिन खैर क्या करें यार, इसको अब वापस कराना है। इसके इश्यूज़ भी निकल आए हैं यार, आवाज़ आ रही है, अलाइनमेंट उस दिन कराई है। तो अब आप कहेंगे भाई क्या इशू है, क्यों बेच रहे हो? ये देखो तो क्यों बेच रहे हो यार, आप लोगों को सब मैं अगले ब्लॉग में बताऊंगा। तो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी करना। तो अभी आओ एक राइड करते हैं इसकी, एक जगह पे चलते हैं। फटे हुए नहीं मिलना यार, एक अच्छी जगह पे चलते हो तो थंबनेल बनाते हैं। गाइस ये देखो इतनी फिट लोकेशन पे आए हैं। ओए होए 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 यार, बेचने का बिल्कुल दिल भी नहीं है यार इसको। अभी कितना चला है? 749 अभी भी रनिंग पे है यार ये, बस 1000 पे। अब खैर अब करना ही नहीं है, तो बस इसको अब अच्छा थंबनेल बनाते हैं। ये देखो ओए होए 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 खूबसूरत। तो गाइस
दूल्हा भट्टा लेने के लिए भेजा है इसको, थंबनेल बनाना है, ढूंढ रहा है। यार मुझे दुख बहुत चीज़ है, लेकिन यार कोई इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से मैं होंडा बेच रहा हूँ बड़ा भाई। खैर मजबूरियाँ होती हैं, वरना कौन इतना नया मॉडल होंडा बेचता है यार। अभी तो इसका मज़े भी नहीं लिए, कुछ भी नहीं किया, तो क्या मुझे खुद देखना पड़ेगा। गाइस अभी थंबनेल बना रहे हैं, तो गाइस भट्टा क्यों लेकर आए हैं यार? इसको मारना है क्योंकि यार अलाइनमेंट इसकी कराई है। अलाइनमेंट क्यों? व्हाट इज़ दिस बिहेवियर? इंजन में भैंस की दुम वो हो गया है, आवाज़ कर रहा है, अजीब फंक्शन है इसके। हाँ तो गाइस वापस घर आ गया था, लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर देना। बाकी इस्लामाबाद का व्यू देखते जाओ भाई आज का। ओए होए। तो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर देना यार। मैं आपको अगले व्लॉग में टेंशन ना लो बताऊंगा, सारी चीज़ें बताऊंगा क्यों 1 to 5 बेच रहा हूँ। वैसे बेचने का मैं खुद होंडा लवर हूँ, मैं 1 to 5 बेच, बस अब एक मजबूरी आ गई है। खैर मजबूरियाँ होती हैं यार हर बंदे की। इसके इश्यूज़ भी निकल आए हैं, आप लोगों को भी नहीं पता है इसके क्या क्या इश्यूज़ निकले हैं, क्योंकि मैंने पेट्रोल भी डलवाया था। वहाँ जाके जब रेस छोड़ दो ना, उन टुक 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 की आवाज़ें भी करने लग गया था। बारिश भी आ गई है, वो भी सीन है यार। इंजन में भी इतना शोर तो खैर नहीं होता है यार। कितना भगा लिया हमने, 60 भगा लिया, 70 भगा लिया, बस इतना ही भगाया है। तो बाकी लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर देना। मैं अगले व्लॉग में मुलाकात होती है, टेंशन ना लेना, बैक टू बैक व्लॉग आएगा। आप तो अभी देखते हैं, अभी 100 में से 80% चांसेस हैं कि हम बेच दें, 20% लगता है कि अभी ना बेचें, तो देखते हैं। बाकी ओक का फिर ख्याल रखना।